पड़ोस वाले गुप्ता जी के बेटे की बारात थी। मम्मी बोली, बेटा ऐसा कपड़ा पहनना कि सबकी नजरें तुझ पर टिक जाएं। मैंने सोचा नया कुर्ता पायजामा पहन लेता हूँ, सही रहेगा। शादी वाले दिन खूब सज नज कर बारात में पहुंचा। गेट पर खड़े गुप्ता जी ने मुझे देखा, उनकी आंखें दंग रह गई। मैंने मन ही मन कहा, वाह मेरा कुर्ता तो सबको भा गया। तभी गुप्ता जी बोले। आगे गुप्ता जी क्या बोले वो सुनने से पहले आज सेलिब्रिटीज को नहीं, अपनी माँ के लिए लाइक सब्सक्राइब करो। और आपके लिए एक चैलेंज है, कमेंट में बिना देखे माँ लिखो। देखते हैं कौन ये चैलेंज अपनी माँ की लंबी उम्र के लिए पूरा कर पाता है। गुप्ता जी बोले, अरे बेटा ये क्या पहन लिया? ये तो हमारे हलवाई वाले पहनकर जलेबी तल रहे हैं। मैं पलट कर देखा तो सच में सारे हलवाई उसी रंग का कुर्ता पहने थे। फोटो खींचने वाले बार बार मुझे साइड कर रहे थे, कहीं लोग मुझे जलेबी वाला ना समझ ले। और जब मैं खाने की मेज पर पहुंचा तो लोग प्लेट बढ़ाकर कहने लगे, भाई जरा 2 पूरी और डाल दे।